हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल प्रशन हिंदी टेक में। फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं वीवो के न्यू बजट मोबाइल, जो कि है वीवो का वाई सीरीज का न्यू मोबाइल वीवो Y12s। इससे पहले हम लोग को देखने को मिलता था वीवो Y12। तो फ्रेंड्स, इस मोबाइल के बारे में डिटेल्स जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरा नाम है प्रशनजीत और आप देख रहे हैं प्रशन हिंदी टेक। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप स्क्रीन में देख सकते हैं, ये है वीवो Y12s का रिटेल यूनिट का बॉक्स। यहाँ पर लिखा हुआ है वीवो Y12s, उसके ऊपर वीवो का ब्रांडिंग दिया हुआ है और ठीक राइट साइड कॉर्नर में इसका जो वेरिएंट होता है 3GB और 32GB इसमें मेंशन किया हुआ है। अगर बैक साइड में देखें तो यहाँ पर हम लोग को कुछ हाईलाइटेड फीचर्स मेंशन किया हुआ है, जहाँ पर 5000 mAh बैटरी, साइड माउंटेन फिंगरप्रिंट सेंसर और होलोग्राफिक ग्रेडियंट कलर का ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये जो मोबाइल है ये वीवो मेड इन इंडिया का लोगो यहाँ पर दिया हुआ है। इसका जो कलर है ग्लर्सियर ब्लू कलर में आता है और इसका जो वेरिएंट होता है 3GB और 32GB। तो फ्रेंड्स, ये सब कुछ देखते हुए चलिए बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं। बॉक्स को अनबॉक्स कर लेने के बाद हम लोग को एक सबसे पहले सेक्शन देखने को मिलता है। इस सेक्शन को आप लोग ओपन करके देखेंगे, इसमें हम लोग को क्या क्या देखने को मिलता है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बॉक्स के अंदर हम लोग को सबसे पहले दिखाई दे रहा है एक सिम इजेक्टर पिन और उसके पीछे हम लोग को कुछ डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिलता है। इसको भी हम लोग साइड में रख देते हैं और उसके बाद हम लोग को एक सॉफ्ट बैक केस देखने को मिलता है, जो कि हम लोग को मोबाइल को प्रोटेक्शन करेगा। इसको भी हम लोग साइड में रख देते हैं और आगे देखेंगे बॉक्स में क्या क्या देखने को मिलता है। इसके बाद हम लोग को मेन मोबाइल देखने को मिलता है। चलिए मोबाइल को बाहर निकालते हैं रैपर से और इसका जो लुक्स है, कलर है और डिज़ाइन है देख लेते हैं। फर्स्ट इंप्रेशन यहाँ पर हम लोग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं आपका जो बैक का डिज़ाइन है, जो वाई सीरीज का हम लोग को पहले का मोबाइल दिखता था, सेम टू सेम आपको डिज़ाइन देखने को मिलता है। तो चलिए फ़ोन को बूटिंग करते हैं, हम लोग साइड में रख देंगे और देखेंगे आगे हम लोग को बॉक्स में क्या क्या देखने को मिलता है। इसके बाद हम लोग को बॉक्स में एक IMEI नंबर मिलता है, इसको भी हम लोग साइड में रख देंगे। उसके बाद हम लोग को एक चार्जर एडाप्टर और डेटा केबल देखने को मिलता है। तो चलिए हम लोग चार्जर देख लेते हैं कितना वाट का चार्जर है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर वीवो का ब्रांडिंग दिया हुआ और नीचे लिखा हुआ है आउट ऑफ 5 वोल्ट 2 एम्पियर, यानी कि 10 वाट का चार्जर हम लोग को देखने को मिलता है। इसको भी हम लोग साइड में रख के हम लोग देखेंगे इसका जो केबल है वो कौन सा केबल है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम लोग को माइक्रो USB केबल देखने को मिलता है। तो चलिए इसको भी देख के हम लोग साइड में रख देंगे। उसके बाद आगे मोबाइल के बारे में जानेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हम लोग का मोबाइल का बूटिंग कंप्लीट हो चुका है। बूटिंग कंप्लीट हो जाने के बाद हम लोग का मोबाइल का जो डिज़ाइन है और जो इसका बिल्ड क्वालिटी है उसको हम लोग देखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो बिल्ड क्वालिटी है, बैक पैनल हम लोग को पॉलीकार्बोनेट का देखने को मिलता है, जो कि एकदम ग्लॉसी कलर में हम लोग को देखने को मिलता है। इसका जो बैक डिज़ाइन है, कैमरा मॉड्यूल है, हम लोग को वीवो का वाई सीरीज में जितना भी मोबाइल आता है सेम टू सेम हम लोग को डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मोबाइल देखने के बाद हम लोग कुछ फिजिकल ओवरव्यू में आगे बढ़ेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं फिजिकल ओवरव्यू के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग अगर डिस्प्ले के डिज़ाइन के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग को वाटर ड्रॉप नॉच में एक सेल्फी शूटर मिलता है 8 मेगापिक्सल का। उसके ठीक ऊपर हम लोग को कॉलिंग स्पीकर देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर हम लोग बैक साइड के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग को डबल रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जो कि डुअल कैमरा का सेटअप मिलता है 13+2 मेगापिक्सल का। उसके ठीक नीचे हम लोग को LED फ्लैश लाइट मिलता है। उसका अगर नीचे हम लोग देखेंगे मोबाइल तो वीवो का ब्रांडिंग दिखाई देगा। उसके बाद अगर राइट साइड के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग को वॉल्यूम अप डाउन की और उसके साथ नीचे पावर बटन के साथ साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट भी देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर लेफ्ट साइड के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग का सिम ट्रे मिलता है, जहां पर हम लोग 2 सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड आसानी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अगर मोबाइल के नीचे के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग को 3.5 mm जैक, माइक, चार्जिंग पोर्ट और एक स्पीकर ग्रिल देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, ये सब कुछ देख लेने के बाद हम लोग मोबाइल के सेटिंग में जाके देखेंगे हम लोग को जो वीवो का फंटच OS वर्जन मिलता है, कौन सा वर्जन मिलता है, और हम लोग का जो एंड्रॉयड वर्जन मिलता है आउट ऑफ बॉक्स हम लोग को कौन सा एंड्रॉयड वर्जन देखने को मिलता है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग सेटिंग में जाके चेक कर लेंगे हम लोग को डिटेल्स में क्या क्या मिलता है। तो फ्रेंड्स, देखिए आप स्क्रीन में देख सकते हैं, यहाँ पर सबसे पहले दिया हुआ डिवाइस नेम Vivo Y12s। उसके ठीक नीचे हम लोग अगर देखेंगे तो इसमें रैम मिलता है 3GB रैम और फ़ोन स्टोरेज हम लोग को 32GB इंटरनल स्टोरेज हम लोग को देखने को मिलता है। उसके बाद अगर प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग को स्नैपड्रैगन 439 ऑक्टा कोर प्रोसेसर देखने को मिलता है। उसके ठीक नीचे हम लोग को फंटच OS के 11 वर्जन देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर हम लोग एंड्रॉयड वर्जन के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग को आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉयड 11 देखने को मिलता है, जो कि हम लोग के लिए बहुत ही अच्छी बात है।
तो फ्रेंड्स ये सब कुछ देख लेने के बाद हम लोग बात करेंगे इस मोबाइल के डिस्प्ले क्वालिटी और डिस्प्ले रेजोल्यूशन और डिस्प्ले के बारे में। तो फ्रेंड्स इस मोबाइल में हम लोग को वाटर ड्रॉप नॉच में एक 6.5 इंच का HD प्लस IPS पैनल देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स ये जो IPS पैनल है ये हम लोग को बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस देने वाला है। तो हम लोग चेक करके देख लेंगे, एक सैंपल देख के इसका साउंड क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी कैसा मिलता है। तो देख सकते हैं आप स्क्रीन में कुछ इस टाइप का हम लोग को साउंड क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ देख लेने के बाद हम लोग अगर इस मोबाइल का सिक्योरिटी के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग को साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक दोनों देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स चलिए सेटिंग में जाके हम लोग सेटअप करके चेक करके देखेंगे ये जो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट है कैसा काम करता है। तो चलिए सेटिंग में जाके हम लोग फटाफट से सेटअप कर लेते हैं हम लोग का फिंगरप्रिंट। तो देखिए फ्रेंड्स मेरा फिंगरप्रिंट सेटअप हो चुका है। फिंगरप्रिंट सेटअप हो जाने के बाद हम लोग चेक करेंगे कैसा काम करता है। तो देख सकते हैं आप स्क्रीन में बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही फास्ट काम कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये सब कुछ देख लेने के बाद हम लोग बात करेंगे कैमरा के बारे में और इसका कुछ सैंपल के बारे में। तो यहाँ पर हम लोग को कैमरा देखने को मिलता है बैक साइड में, रियर साइड में 13+2 मेगापिक्सल का। और अगर सेल्फी के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग को 8 मेगापिक्सल का सेल्फी देखने को मिलता है। तो चलिए फ्रेंड्स इसका मेन कैमरा और पोर्ट्रेट कैमरा कुछ सैंपल शॉट देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप स्क्रीन में देख सकते हैं इसका रियर कैमरा से कुछ इस टाइप का फोटो सैंपल उठा सकते हैं। इसके बाद हम लोग अगर इसका पोर्ट्रेट शॉट के बारे में बात करें, ह्यूमन पोर्ट्रेट शॉट के बारे में बात करें तो इसमें हम लोग को कुछ इस टाइप का ह्यूमन शॉट और ह्यूमन पोर्ट्रेट शॉट देखने को मिलेगा। उसके बाद हम लोग अगर सेल्फी के बारे में बात करें तो कुछ इस टाइप का आप सेल्फी भी इस मोबाइल से उठा सकते हैं। और अगर पोर्ट्रेट सेल्फी के बारे में बात करें तो कुछ इस टाइप का पोर्ट्रेट सेल्फी भी उठा सकते हैं। उसके बाद हम लोग कुछ वीडियो सैंपल इसमें देख लेंगे। तो देख सकते हैं आप स्क्रीन में कुछ इस टाइप का आप वीडियो सैंपल भी इस मोबाइल से उठा सकते हैं, जो कि फुल HD रेजोल्यूशन में आप वीडियो उठा सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर इस मोबाइल के प्राइस के बारे में बात करें तो इसका हम लोग को जो वेरिएंट आता है 3GB और 32GB, इसका प्राइस है 9,990 रुपये। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।